हेलो दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं कैसे कैप्सूल के बारे में जिसका नाम है कोल्ड टैक्ट। इस कैप्सूल का उपयोग खास तौर पर सर्दी में, जुकाम में, बुखार या फिर बंद नाक, इसके अलावा सिर दर्द, बदन दर्द और साइनस पेन और नाक बहना या फिर छींक आने पर इस कैप्सूल का उपयोग किया जाता है। अगर आप भी इनमें से किसी भी परेशानी से संबंधित परेशान है तो आप भी इस कैप्सूल कोल्ड टैक्ट का उपयोग करके लाभ उठा सकते हैं। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।